ये डेडली रसल स्वैपर है, इससे दूर रहिएगा। इसमें हीमोटॉक्सिक जहर होता है और ये भारत के 4 जहरीले सांपों में से एक है, जिसके काटने पर तुरंत हॉस्पिटल जाना बहुत ज़्यादा जरूरी हो जाता है। इसका हिसिंग साउंड सुनिए, ये वार्निंग साउंड है। ये लोगों को अपने तरफ आते हुए देखकर ये वार्निंग साउंड देता है ताकि लोग इससे दूर रहे। और अगर ये काट ले तो किसी भी तरह से ओझा गुनी के चक्कर में ना पड़े। जहाँ काटे उस जगह का अगल बगल के सारे कपड़े खोल दें और जितना जल्दी हो सके हॉस्पिटल जाएं, क्योंकि एंटीवेनम और डॉक्टरी इलाज ही एकमात्र जान बचा सकता है आपका।